यस मैम। ओके, नाउ दिस इज द लास्ट क्लास ऑफ थ्योरी एंड आफ्टर इफ यू वांट आई विल डिस्कस क्वेश्चन एंड आंसर एंड इट विल टेक प्रोबेबली 20 मिनट्स टू 25 मिनट्स टू कंप्लीट द सिलेबस। Is this screen visible? Yes, ma'am. Yes, ma'am. So last day I discussed about fermions and same thing, all the PPTs I have shared. All the PPTs of statistical mechanics I have given in group. Okay. So go through it. And about Bose-Einstein statistics, these are the postulates. Particle are indistinguishable and identical. They do not obey Pauli exclusion principle. So know about all the postulates. Anything may be given in MCQ. These particles have symmetric wave function. Bosons, what are bosons? The particles, those are indistinguishable, identical, having integral spin and obey Bose-Einstein statistics are called bosons. So what are the examples? So remember these examples, they are very important. Clearly audible, am I? Yes, ma'am. Photons, photons, phonons, pi meson, pi meson, alpha particle, k meson, eta meson, this is eta. K meson, eta meson, there are the different examples of boson. The total number of nucleons of atom is even, you know, I discussed earlier, that is the atom or molecules obey the B statistics. What are the examples? 1H2, deuterium, alpha particle, 2He4, C6-12, O8-16, all these 2, 4, 12, 16, all are what? All are even number. All are with even number. So one by one coming. The time was given from 7:35. Now after 10 minutes, they are coming. So these are the examples of bosons. So what are the examples of bosons and fermions? That is very important. And the postulates of MBB and FD statistics, mark it. I will not say the important question again. So in statistical mechanics, all the postulates of MBB and FD statistics, they are very important. Anything can be from any postulate MCQ can be given. Then it is coming boson, boson and fermion. Boson means follows the Maxwell-Boltzmann statistics. Boson, that follows the Bose-Einstein statistics. These are the examples. And fermions, which obey the Fermi-Dirac statistics. Any students, can you say what is the classical statistics? Among these three statistics, MBB and FD, which one is classical statistics? MB. Statistical mechanics. MB, ma'am. And quantum, that is quantum statistics, that is B and FD, remember. And all the examples also remember. Now, this is the important, that is number of possible distribution in B statistics. This is the formula of finding out microstate. And I told you all that FE, that is distribution function according to the three statistics, is maybe MB, it may be B, and it may be FD. So these are all are important. Same thing here, hey? NI by GI, that is equal to FE. So this expression and this expression, they are same. Just putting the value, put the value, you will get this one. So this type of expression for three statistics, you will remember. Remember this one. FE, the expression of FE in B, the expression of FE in MB, and the expression of FE in FD. Especially FD is very, very important. In all these three, especially FD, their distribution function is important. From there, we have calculated what? We have calculated the Fermi energy. Now, these problems were given that to the indistinguishable particles. It is given. For this, you have to find out BE quantum statistics. According to B, you have to find it out, and it is given in this formula. Using this formula, it is calculated and also by chart. So go through this, all this, and I have
discussed how to calculate. Again, it is given, find out the number of possible arrangements of three particles in two cells for B statistics. This is by chart and this is by formula. Now, yesterday, the last day I was telling about another example. I told now it is 0, 1, 2, 3 energy and 3 epsilon, 3 units. Is it here? बोलो कोई तो बोलो हम बोले थे ना इस प्रॉब्लम के बारे में ये पर्टिकुलर प्रॉब्लम सेमिस्टर में बहुत बार दिया गया है बहुत बार yes, तो ये इधर देखो बी के लिए क्या गया है ये एमबी के लिए भी हो सकता है ये प्रॉब्लम सॉल्व किया गया है जो सर्च द नोट्स यू विल गेट द सेम प्रॉब्लम इन एमबी एंड एफडी आल्सो सो यू कैन सी जीरो एप्सिलॉन एप्सिलॉन आई हैव टेकन एज इट इज इन यूनिट्स सो जीरो एप्सिलॉन वन एप्सिलॉन टू एप्सिलॉन थ्री एप्सिलॉन सो टोटल एनर्जी यू हैव टू अरेंज इन सच ए वे दैट इट विल बी थ्री एप्सिलॉन So this is the number of macrostate, three macrostate, and what are the number of microstate? That this is three. Okay. And if it is MB, can you say from here how many microstate is possible for MB statistics? For 2001, how many microstate is possible for MB statistics? It is B. But if MB, then it will be ABC, not AA and A. So if it is ABC, so how many possible arrangements are there? Here, in microstate, what I will write in the place of one? Tell me, just similar, like the previous one. Three. And it is here ABC, not AA, so it is one. And from here, this state, how many? Six. Six plus one plus three, how many? 10 for MB. And for FD? FD, what is the number of microstate? One. That is AAA and zero. So this type of problem with here condition that such a arrange in such a way that the total number is three unit, energy unit. So there you can't apply this type of formula. There you can't apply. But if there is no condition, two particles in three cells, three particles in two cells, then you can apply the formula directly. But here you can't apply. You have to go through it and you have to arrange it yourself. In the same way, it is considered two particle system, each of which can exist in states epsilon 1, epsilon 2, and epsilon 3. What are the possible states of the particle? If the particles are bosons, here it is written, the particles are bosons. So which statistics you have to follow? So for boson, which statistics you have to follow? B statistics. So here it is. So total number of microstates that is equal to 6. So now I'm coming to the next one. So black body radiation, this portion, what is black body? All the things I have discussed in the starting of quantum mechanics, black body radiation. So same thing it is also given here, Max Planck. That is the why quantum hypothesis came. So this is the reason, and I already discussed this Planck's hypothesis and radiation law. Same thing it is written in quantum mechanics also. Now here, so using statistical mechanics also, we can find out the expression of Planck's law of radiation. So E nu d nu, remember this one, E nu d nu equal to 8 pi h nu cube by c cube d nu by e to the power h nu by kt minus 1. This is the Planck's radiation law. That we can prove using the B statistics. The amount of energy radiation per unit volume of a black body lying between the frequency range nu to nu plus d nu at absolute temperature T is given by this. So this is the Planck's radiation law. This can be directly written in MCQ. The Planck's radiation law is like this. Then what you have to do? You have to write it clearly. I mean that you have to just tick it then. If it is given, maybe given there only plus sign. Plus sign, and you are thinking that it is minus or plus, you are confused. So very simple, very, very small difference will be given for different equations. And if it is given in lambda, in terms of not nu, in terms of lambda, do you know the Planck's law of radiation in that state? Yes, ma'am. At that time, I also discussed that Planck's law of radiation. Planck's law of radiation, remember this one, in terms of? In terms of what? Frequency and wavelength. Frequency and wavelength. So this is written in terms of frequency. And also remember, go through that part E lambda, D lambda.
Also remember this one, because if it is given in terms of lambda and if you don't know, then you will get 0 marks for that. So that we can prove. And this is the procedure that we have to start from this B distribution function. Okay, B distribution function Ni by Gi equal to this one. Then what I am taking, we are taking the consideration alpha equal to 0. No need to know much thing. So I am putting here alpha equal to 0. There are different reasons, so no need to know. Just I am saying how I have proved. So Ni by Gi equal to this one. So Ni equal to Gi by this, because I have taken alpha equal to 0. So in the next line, what I have done, you know all the examples, all the expression of G nu, D nu, what is GPDP. So here we know the expression of GPDP, what? Do you know this expression? 8 pi V P square dp by h cube. Remember this expression of GPDP? The number of quantum states within the momentum range P to P plus dp. Remember? Yes, ma'am. ये सब एमसीक्यू में दिया जाएगा तो तुम लोग करोगे क्या? और ये दिया जाए कि जीन्यू डीन्यू, जीपीडीपी याद रखो, जीन्यू डीन्यू का एक्सप्रेशन भूल भी गए तो पी स्क्वायर इक्वल टू रूट ऑफ पी स्क्वायर इक्वल टू टू एम, यहां से कन्वर्ट करो पी को न्यू, पी को ई में, मैंने मोमेंटम को एनर्जी में कन्वर्ट करके इसको, इसका वैल्यू याद रखो. तो जीपीडीपी का एक्सप्रेशन हमें पता है, ठीक है. उसके बाद क्या कर रहे हैं, पी इक्वल टू एच न्यू बाई सी, एंड from here we are calculating dp equal to what, h by c into d nu. Now these two values I am putting where? So first thing, we have this expression, that is ni equal to gi by this thing. We have this expression. In the next step, what we have in the next step, we have the expression of gpdp. Okay, we have the expression of gpdp. Now I am changing to gpdp to g nu d nu. So how? Using these two relations, I'm changing a GPDP to G nu D nu. So I'm getting this one. Okay. Now N nu D nu equal to what? 8 pi V by C cube nu square D nu 1 by e to the power H nu by KT minus 1. Okay. So N nu D nu, what is this? N means number. Number of what? Number of photons within the, tell me what is N nu D nu? Number of photons within the, so we know that is the GPDP. GPDP means that, that is the number of quantum states within the momentum range P to P plus dp. G nu d nu, that means what? Number of quantum states within the frequency range nu to nu plus d nu. And what is N nu d nu? Tell me, anyone. Number of? Photons within range. Photons within the frequency range nu to nu plus d nu. So this is the expression. Okay. So this is the expression. So इतना सारा photons है, इतना सारा photons है, एक photon की energy कितना लिखा हुआ है, देखो एक photon की energy कितना, h nu, h nu. तो इतना सारा photon की energy कितना, h nu into n nu d nu. समझ में आया? Yes ma'am. इतना सारा photons है, कितना सारा photons है, n nu d nu number of photons within the frequency range nu to nu plus d nu. तो एक फोटोन की एनर्जी एच न्यू, तो एन न्यू डी न्यू नंबर ऑफ फोटॉन्स की एनर्जी कितना होगा, एच न्यू इनटू एन न्यू डी न्यू, ठीक है. तो अभी देखो, अभी एनर्जी डेंसिटी कैसे निकलेगा, यहां से ही बोलो, ये पता चल जाएगा. तो एन न्यू डी न्यू इनटू एच न्यू, ये क्या हुआ, टोटल एन न्यू डी न्यू इनटू एच न्यू, ये क्या हुआ, टोटल energy of n photons, total energy within the total energy of photons within the frequency range what, nu to nu plus d nu, theek hai, n nu d nu into h nu, that is the total energy of photons within the frequency range nu to nu plus d nu. So total energy to mil gaya, so total energy ko volume se divide kar de to kya hoga, energy density milega. Yes ma'am. तो n nu d nu into h nu, that is total energy. उसको हम v से multiply कर दे, v से divide कर देते हैं per unit volume से. Total volume v है, तो v से divide कर देंगे. तो क्या होगा? Energy density मिलेगा? Yes ma'am. तो n nu d nu के साथ इधर जो expression है, इधर एक into करना है क्या? H nu. क्या करना है? Into h nu divided by क्या करना है? Volume. V.
भी तो क्या वो क्या होगा एनर्जी डेंसिटी ऑफ रेडिएशन क्या होगा एनर्जी डेंसिटी ऑफ रेडिएशन दैट इज द प्लैंक्स लॉ. देखो ये नेक्स्ट जो हम पेज में जा रहे हैं उधर भी नहीं होगा बाकी सब रहेगा और एच न्यू से मल्टीप्लाई होगा एच न्यू से मल्टीप्लाई होगा तो न्यू न्यू स्क्वायर है और एक न्यू आएगा तो क्या होगा न्यू बोलो न्यू क्यूब होगा. तो उसमें फाइनल एक्सप्रेशन में हम जा रहे हैं फाइनल एक्सप्रेशन में ठीक है क्या है फॉर्मूला में न्यू क्यूब आया ठीक है और भी ये भी कैंसिल हुआ भी के डिवाइड करने के बाद भी कैंसिल हुआ ठीक है. सो ई न्यू डी न्यू दैट इज इक्वल टू 8 पाई एच न्यू क्यूब बाय सी क्यूब डी न्यू बाय टू द पावर एच न्यू बाय केटी माइनस वन. इसको बहुत ही इंपॉर्टेंट देके रखो ये भी दिया जाता है कि प्लैंक्स लॉ ऑफ रेडिएशन में जो एनर्जी डेंसिटी होता है तो फ्रीक्वेंसी का कितना पावर पे जाता है ये इट डिपेंड्स ऑन द विच पावर ऑफ फ्रीक्वेंसी क्यूब 3 क्यूब है याद रखना डायरेक्टली ये एक्सप्रेशन भी दिया जाए थोड़ा सा चेंज कर दिया जाएगा तुम लोगों को पता भी नहीं चलेगा ठीक से नहीं करोगे तो सब एक जैसा लगेगा चारों ऑप्शन दिया जाएगा चारों एक जैसा लगेगा दिखने में. तो दिस इज द प्लैंक्स लॉ ऑफ रेडिएशन इन टर्म्स ऑफ व्हाट फ्रीक्वेंसी. नाउ देखो इन टर्म्स ऑफ वेवलेंथ ये है जानते हो न्यू इक्वल टू सी बाय लैम्डा तो हम ये चेंज कर दे तो देखो ई लैम्डा डी लैम्डा ये भी प्लैंक्स लॉ ऑफ रेडिएशन इन टर्म्स ऑफ वेवलेंथ कैसे होगा इधर क्या होगा लैम्डा टू द पावर 5 है ठीक है ये भी याद रखना. तो ये हो गया प्लैंक्स लॉ ऑफ रेडिएशन इन टर्म्स ऑफ वेवलेंथ. तो सेम थिंग आई हैव डिस्कस्ड इन क्वांटम मैकेनिक्स नाउ सेम थिंग आई एम डिस्कसिंग इन स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स. व्हाई आई एम यूजिंग दिस बी स्टैटिस्टिक्स कैन एनीवन टेल मी बिकॉज़ वी आर डीलिंग विद फोटॉन्स ओके लाइट दैट इज फोटॉन्स. Now radiation, that is, it is dealing with photons. Now photon is which type of particle? Photon is which type of particle? I have given the example. Photon is which type particle? कौन सा statistics obey करता है? Photon? Photon. B statistics obey करता है. याद रखो ये सब. तो इसीलिए हम statistical mechanics following the statistical mechanics we can also derive the Planck's law of radiation ठीक है ओके. तो statistical mechanics खत्म हो गया समझ में आ गया syllabus खत्म. तो स्टैटमैक्स से क्या क्या पढ़ोगे फेज स्पेस पढ़ोगे वहां से कौन सा कितना डायमेंशनल है वो सब आता है. लिनियर हार्मोनिक ऑसिलेटर के लिए फेज स्पेस क्या है ठीक है उसके बाद अच्छा फेज स्पेस में छोटा छोटा एक स्मॉलेस्ट वॉल्यूम कितना है जानते हो वो देख लेना थोड़ा उधर दिया हुआ है नोट पे. जब हम प्रूफ किए है ना द एक्सप्रेशन ऑफ जी न्यू डी न्यू और जीपीडीपी उधर जो किए है ठीक है उधर देख लेना फेज स्पेस में बहुत छोटा छोटा सेल होता है ठीक है. देख हम जस्ट ड्रॉ कर रहे हैं तुम लोगों को पता चलेगा ये भी एमसीक्यू में बहुत बार आया है हाँ उधर वो नोट पे देख लेना. क्या हो रहा है पार्ट कहाँ से खुल रहा है ए देखो तो व्हाइट बोर्ड दिख रहा है. हाँ मैम दिख रहा है तो है कि नहीं. यस मैम आना फेस स्पेस है ना फेस स्पेस में एक छोटा छोटा जो वॉल्यूम है मतलब इतना एक छोटा वॉल्यूम एक सेल मतलब ये सब सेल है एक एक
ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट शेल्स है, ये एक सेल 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 है, एक जो वॉल्यूम है उसका मिनिमम वॉल्यूम ऑफ सेल ये है एच क्यूब, ये याद में रखना ठीक है, वो वहां से देख लेना थोड़ा टाइम मिले तो, जब जी डी और जी न्यू डी न्यू हम प्रूफ किए थे एक्सप्रेशन उधर है, ये है क्या है बोलो, स्मॉलेस्ट वॉल्यूम ऑफ फेज स्पेस यूनिट सेल, यूनिट सेल वॉल्यूम, व्हाट इज दिस, दिस इज यूनिट सेल वॉल्यूम, बहुत सारा छोटा छोटा सेल है उसमें एक सेल का वॉल्यूम होता है एच क्यूब, ये याद रखना, एच इज द प्लैंक्स कॉन्स्टेंट, कभी कभी दिया जाता है, तो स्मॉलेस्ट वॉल्यूम जो होता है वो है एच क्यूब, जस्ट रिमेम्बर दिस वन, और फाइंड आउट द पॉसिबल नंबर ऑफ, एम आई ऑडिबल, यस मैम, ठीक है, और जो फाइंड आउट जो हम, तुम लोग जितना प्रॉब्लम किया हुआ है, जितना प्रॉब्लम पीपीटी में है सभी प्रॉब्लम को करो, ठीक है, सभी प्रॉब्लम को करो, और सभी कैसे प्रॉब्लम आता है हम स्टैटमैक में डिस्कस कर चुके हैं, समझ में आया, अभी थोड़ा थोड़ा बताओ तो, झट झट से कैलकुलेट करके बताओ, ये बहुत बार आया है ये क्वेश्चन, क्वांटम मैकेनिक्स का क्वेश्चन है, तुम लोगों का सिलेबस खत्म हो गया, ठीक है, हमें क्वेश्चन बोल रहे हैं, तुम लोग अपना कैलकुलेट करके बताओ, कम्यूटेटर ब्रैकेट एक्स हैट डेल डेल एक्स हैट व्हाट इज द वैल्यू, टेल मी, इसका वैल्यू बोलो, बहुत बार आया है ये, इसका वैल्यू बोलो करके बताओ, मैम माइनस वन, माइनस वन, माइनस वन, माइनस वन आया, ठीक है, तो बोलो, यस मैम, टू ऑपरेटर्स कम्यूट्स और नॉट, व्हेन द टू ऑपरेटर कम्यूट्स, एक्स एंड डेल एल एक्स आर द टू ऑपरेटर्स, दे कम्यूट्स और नॉट, दे आर कम्यूटेटिव और नॉट, हियर ऐसा दिया जा सकता है, वैल्यू तो तुम लोग निकाल दिए, बोला गया कि एक ए, दो ऑपरेटर जो है ये कम्यूटेटिव है और नॉन कम्यूटेटिव है, क्या है, नॉन कम्यूटेटिव, नॉन मैम, हां नॉन कम्यूटेटिव, बिकॉज़ यू आर गेटिंग, इफ यू जीरो वैल्यू यू गेट देन इट इज कम्यूटेटिव, अंडरस्टैंड, सो डिफरेंट एग्जांपल्स यू कैन फाइंड आउट एक्स स्क्वायर एंड डेल टू बाय डेल एक्स स्क्वायर इन द सेम वे यू कैन फाइंड आउट व्हाट एक्स स्क्वायर एंड डेल टू बाय डेल एक्स स्क्वायर इन द सेम वे यू विल फाइंड आउट, ओके, here the answer is what you will get zero, just try it yourself, okay, try it yourself, in the same way remember this one, lx hat or x hat what is the value, you will get zero, lx means do you know, angular momentum, x component, x component of angular momentum and position, it you are getting zero value, if you take lx px you will get zero, lx take the similarity and remember, no need to prove now because time is very short, but if you get lx ly then the value is minus ih cross l lz, remember this one, lx ly, so angular momentum along x along y operator sign, that is minus ih cross lz, remember these values, तो दो मार्क्स के लिए आ सकता है ये एक प्रॉब्लम है, जैसे हम बोल रहे हैं psi x का वैल्यू है, psi x क्या दिया हुआ है, सी एक्स e टू द पावर माइनस एक्स स्क्वायर बाय टू, ये साई एक्स का वैल्यू है, ऑपरेटर क्या है, ऑपरेटर है एक्स स्क्वायर माइनस डी टू बाई डी एक्स स्क्वायर, बोलो ये आइगन वैल्यू इक्वेशन देगा या नहीं देगा, और फाइन यहाँ पर दिया गया है, सेमिस्टर में ये बहुत क्वेश्चन बहुत बार आया है, साई एक्स का वैल्यू दिया गया है, मतलब ये माइनस इसके साथ है, हाँ ये माइनस इसके साथ है,
और ये ऑपरेटर है, बोला गया है कि फाइंड आउट द आइगन वैल्यू, ये दो मास के लिए आ ही सकता है, करके बता सकते हो कोई? ये ऑपरेटर है, इसको ऑपरेट करो इसके ऊपर, करके बताओ, बता के बोलो तो कोई भी। अच्छा हम थोड़ा सा इजी कर देते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस डी टू बाई डी एक्स स्क्वायर, ठीक है, उसके बाद क्या लिखेंगे, सी एक्स टू द पावर माइनस एक्स स्क्वायर बाई टू। तो क्या करोगे, इसमें तो कोई ऑपरेटर नहीं है तो इसको मल्टीप्लाई कर दो, क्या होगा, सी एक्स क्यूब ई टू द पावर माइनस एक्स स्क्वायर बाई टू, ऐसे ही रख दो, और इसको करो डी टू बाई डी एक्स स्क्वायर किसके ऊपर होगा, सी एक्स ई टू द पावर माइनस एक्स स्क्वायर बाई टू। ये सिर्फ डिफरेंशिएशन है, जो जानता है उसका होगा, नहीं तो जो जानता नहीं है उसका नहीं होगा। इसको डिफरेंशिएट करना है टू टाइम्स, इसके साथ ये टर्म कटेगा। और आइगन वैल्यू इक्वेशन पता है, आइगन वैल्यू इक्वेशन पता है, डिस्कस किए थे तो बोले थे इंपॉर्टेंट है। हाँ यस मैम, कौन सा इक्वेशन, तो ऐसा आना चाहिए। तो ये तुम्हारा ए हैट है, ये वाला पूरा ब्रैकेटेड टर्म ए हैट है, और ये एफ एक्स है। डिफरेंशिएशन करने के बाद करो तो, करके बताओ कोई एक, कितना आ रहा है आइगन वैल्यू, ये तो मैथमेटिक्स है, इसमें तो कोई फिजिक्स नहीं है, सिर्फ फॉर्मूला जानना है, एक्सप्रेशन जानना है, करना है, बाकी काम का तो मैथमेटिक्स का काम है, जिसको मैथमेटिक्स स्ट्रांग है उसका डिफरेंशिएशन हो जाएगा, नहीं तो नहीं होगा। ये क्या होगा बोलो, डबल डिफरेंशिएशन करना है, जल्दी जल्दी बोलो, किसी का हुआ आइगन वैल्यू कितना आया, कोई कर रहे हो या बैठे हुए हो? किसी का हुआ? नहीं हो रहा है तो हम आंसर बोल देते, क्योंकि तुम लोगों का कब होगा पता नहीं। डबल डिफरेंशिएशन करना है, दोनों तरफ कट जाना है, रहना क्या है बोलो, मतलब सुनो ये ठीक से बताओ, तो ये बताओ ये है ए हैट, ये है एफ एक्स, तो तुम्हारा आइगन वैल्यू आएगा तो कैसे आएगा, सी एक्स ई टू दी पावर माइनस एक्स स्क्वायर बाई टू, ये टर्म रहेगा या नहीं रहेगा, उसके साथ सम वैल्यू होगा। मानो हम ए कर रहे, इधर तो सी दिया हुआ है ना एक, तो हम उसको समथिंग कांस्टेंट ए कर रहे, ए का वैल्यू कितना है बोलो, ये टर्म तो रहेगा, उसके साथ जो टर्म आएगा वो है आइगन वैल्यू, ए कौन सा है चीज, किसी का डिफरेंशिएशन नहीं हुआ, ए तुम लोग चुपचाप बैठे हुए हो, कुछ कर रहे हो, ए तुम लोग लाइन पे हो,
क्लास में हो या बाहर हो गए हो? एक कोई तो बताओ, ऑडिबल है हम? यस मैम तो तुम लोग का डिफरेंशिएशन कहाँ तक गया? मनी इक्वल टू वन हाँ, ये इक्वल टू वन आया। यस तो मैम मेरे हिसाब से तो थ्री आना है, आंसर तो थ्री दिया हुआ है। आंसर इज गिवन थ्री, मतलब ये डिफरेंशिएशन करो, जब कटेगा दोनों तरफ से कटने के बाद आएगा थ्री सी एक्स ई टू द पावर माइनस एक्स स्क्वायर बाई टू, ये आना है। आया आया आएगा भी नहीं तुम लोगों का, देख लेना देख लेना। इसमें थ्री आएगा, आइगन वैल्यू आएगा, ऐसा ही ऑपरेटर कुछ दिया रहेगा, एक वेव फंक्शन, एक फंक्शन दिया रहेगा साई, माने एफ एक्स जैसा फंक्शन, उसके बाद डिफरेंशिएशन करना है, ऐसा फॉर्म आए तो उसके साथ जो सी टर्म है दैट इज द माने सम कांस्टेंट टर्म, सी मतलब सम कांस्टेंट टर्म, तो कांस्टेंट टर्म आएगा दैट इज द आइगन वैल्यू, बाद में कर लेना ठीक है। ए का जो वैल्यू है थ्री, दैट इज द आइगन वैल्यू, देख लेना ऑफ दैट क्वेश्चन। अच्छा ये बोलो, ये दो क्वेश्चन एमसीक्यू में आया है, मतलब ये तीन थ्री मार्क्स के लिए भी दिया गया है, थ्री और एमसीक्यू में भी दिया गया है। एक साई एक्स है, वेव फंक्शन था ना, क्या था? रूट ओवर टू बाई एल साइन एन पाई एक्स बाई एल, ये था एक्स जीरो टू एल बाई एल के बीच में था और जीरो है अदरवाइज, ये एक वेव फंक्शन था। ठीक है, इसके लिए px का क्या वैल्यू था बोलो, तुम लोग किए थे, और px स्क्वायर का वैल्यू क्या था? और सेम वेव फंक्शन के लिए x के ऊपर भी हो सकता है, x के ऊपर करना, बाईपास इंटीग्रेशन होगा, x के ऊपर करोगे तो ये बाईपास इंटीग्रेशन होगा, इसके लिए ये हम नहीं कराए, तुम लोग कर लेना एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ एक्स। और बाकी जो दो है इन दोनों का आंसर बोलो, ये तो हम कहे थे और ग्रुप में भी पोस्ट किया था। px का वैल्यू क्या था बोलो? जीरो जीरो। और इसका वैल्यू एच स्क्वायर पाई स्क्वायर, याद रखना पाई स्क्वायर एच क्रॉस स्क्वायर बाय एल स्क्वायर, क्या था? पाई स्क्वायर एच क्रॉस स्क्वायर बाय एल स्क्वायर था, पाई स्क्वायर एच क्रॉस स्क्वायर बाय एल स्क्वायर था। और x का वैल्यू कैसे निकालो? ए सुनो, ये तो तुम लोग का एमसीक्यू है और कुछ भी मतलब जगह के शॉर्टेज तो होगा ना, तो इतना इतना सारा तो नहीं भी दिया जा सकता है। बोला जा सकता है फॉर द पार्टिकल कन्फाइंड इन ए वन डायमेंशनल बॉक्स द एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम इज ऐसे, क्या लिखा रहेगा बोलो? फॉर द पार्टिकल कन्फाइंड इन ए वन डायमेंशनल बॉक्स, ये भी लैंग्वेज हो सकता है, ये भी हो सकता है। फॉर द पार्टिकल कन्फाइंड इन ए इनफाइनाइटली डिप वन डायमेंशनल पोटेंशियल वेल द एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ पी एक्स इज, समझ में आया? Yes, ma'am. ये पूरा का पूरा मैथमेटिकल लिखना तो प्रॉब्लम है ना, तो इसीलिए लैंग्वेज पे भी आ सकता है। फॉर द पार्टिकल कन्फाइंड इन ए वन डायमेंशनल बॉक्स, ये भी दिया जा सकता है द एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम, और बोला जा सकता है फॉर द पार्टिकल कन्फाइंड इन ए इनफाइनाइटली डिप वन डायमेंशनल पोटेंशियल वेल द एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम एंड मोमेंटम स्क्वायर इज दिस। अच्छा बोलो तो ये कर लेना, एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ एक्स कैसे होगा ये सेम के लिए बोलो तो, एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ एक्स क्या होगा? माइनस इनफिनिटी टू प्लस इनफिनिटी तो होगा नहीं, जीरो टू एल देन एक्स साई स्टार एक्स साई डी एक्स है ना, क्या होगा बोलो? जीरो टू एल साई स्टार जो रूट ओवर टू बाई ए, तो दो बार होगा रूट ओवर बाहर, तो क्या होगा साइन बोलो? हम सुनो, इधर एक प्रॉब्लम है, हम
ये जो बोले ना एन पाई एक्स बाई एल, एन पाई एक्स बाई एल बोलो, ग्राउंड स्टेट वाइव फंक्शन क्या है बोलो, एन का वैल्यू कितना है ग्राउंड स्टेट में? वन. तो तब ये जब दिया रहेगा ना द ग्राउंड स्टेट, ये दिया रहेगा कि कैलकुलेट द एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम फॉर द पार्टिकल कन्फाइंड इन ए वन डायमेंशनल पोटेंशियल वेल इन ग्राउंड स्टेट और फॉर स्टिक साइटेड स्टेट, ये दिया रहेगा, ये चेंज हो जाएगा तब. पाई एक्स बाई एल हो तो क्या होगा, और सिर्फ इधर टू पाई एक्स बाई एल होगा तो क्या होगा, ये कैलकुलेट कर लेना तुम लोग टाइम मिले तो. मतलब ग्राउंड स्टेट का लिखोगा फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के लिए, दूसरा होगा सेम फॉर्मूला रहेगा जो हम पहले किए थे, उसमें एन का वैल्यू वन लेके किया गया था, वो याद रखना कि ग्राउंड स्टेट बोल रहा है या फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट बोल रहा है. ठीक है, तो हम ग्राउंड स्टेट के लिए फॉर द पार्टिकल कन्फाइंड इन ए वन डायमेंशनल बॉक्स कैलकुलेट द एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ एक्स फॉर द ग्राउंड स्टेट. तो ग्राउंड स्टेट में क्या वैल्यू होगा बोलो, उसके बाद इधर x, फिर से साइन पाई एक्स बाई एल जी एक्स, उसके बाद क्या होगा x साइन स्क्वायर पाई एक्स बाई एल. देखो इसको कैसे करोगे, हाँ टू को अंदर करो, x लिखो, अच्छा टू साइन स्क्वायर पाई एक्स बाई एल क्या होगा फॉर्मूला, वन माइनस कॉस स्क्वायर, क्या क्या कॉस स्क्वायर, हाँ तो मैम वो उसके बाद वो रहेगा वो कॉस कट टू साइन स्क्वायर पाई एक्स बाई एल क्या होगा, साइन स्क्वायर टू साइन स्क्वायर एक्स वन माइनस कॉस टू एक्स, टू साइन स्क्वायर एक्स इक्वल टू वन माइनस कॉस टू एक्स, फॉर्मूला भूल गए इसीलिए टू का अंदर किए. अभी देखना ये वाला जो पार्ट होगा ना इसमें से नहीं होगा, ये पोर्शन जीरो हो जाएगा, जो रहेगा ये वाला पोर्शन कैलकुलेट कर लेना जीरो टू एल के बीच में. इधर से क्या आएगा बोलो, एक्स डी एक्स मतलब एक्स स्क्वायर बाई टू, तो क्या होगा एक्स स्क्वायर बाई टू और जीरो टू एल क्या होगा बोलो, वन बाई एल इंटू एल स्क्वायर बाई टू क्या होगा, यह एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ एक्स, ये आंसर. ठीक है, ये होगा एल बाई टू. कौन सा स्टेट पे, ग्राउंड स्टेट, ग्राउंड स्टेट में फोटो ले लो, ग्राउंड स्टेट में. तो ग्राउंड स्टेट में, ग्राउंड स्टेट में एक्स का वैल्यू कितना हुआ, एल बाय एल बाय टू बोलो, एल बाय टू एन इक्वल वन पे, सब एन इक्वल टू वन पे पी एक्स का वैल्यू जीरो और पी एक्स स्क्वायर का वैल्यू ये. ये क्वेश्चन दिया गया था देखो, फॉर ए पार्टिकल ट्रैप इन ए वन डायमेंशनल बॉक्स ऑफ लेंथ एल द वैल्यू ऑफ एक्सपेक्टेड एवरेज ऑफ पोजीशन इज कितना बोलो. फॉर ए पार्टिकल, ये इनवर्सिटी का क्वेश्चन है, फॉर ए पार्टिकल ट्रैप इन ए बॉक्स ऑफ लेंथ एल द बॉक्स द वैल्यू ऑफ द एक्सपेक्टेड एवरेज ऑफ पोजीशन इज द वैल्यू ऑफ एक्सपेक्टेड एवरेज ऑफ पोजीशन इज कितना है, चारों आंसर है l by 2 l 2 by l l by 2 none of this l by 2 कितना l by 2 याद रखना. ये मतलब क्वेश्चन तो बहुत बार आता है, बहुत सारा क्लियर भी नहीं होता है, कौन सा स्टेट है बोला नहीं गया है. अच्छा बोलो, द एक्सपेक्टेड एवरेज ऑफ मोमेंटम फॉर ए पार्टिकल ट्रैप्ड इन ए बॉक्स ऑफ लेंथ l इज the expected average of momentum for a particle trapped in a box of length L is zero. Zero.
देखो एक क्वेश्चन दिया गया है, विच ऑफ द फॉलोइंग फंक्शंस इज एन आइगन फंक्शन ऑफ द ऑपरेटर. एक ऑपरेटर दिया गया है, क्या कौन सा ऑपरेटर दिया गया है? ऐसे जस्ट तो मैथमेटिक्स है, हम जो बोले उसके ऊपर तुम लोग पूरा नोट्स को पढ़ो. हम और हम जो बोले एक ऑपरेटर दिया गया है, ठीक है, और चार ऑप्शन दिया गया है. एक ऑप्शन में दिया गया है साई इक्वल टू सी एल एन एक्स, ठीक है. दूसरा ऑप्शन पे है साई इक्वल टू सी एक्स स्क्वायर, साई इक्वल टू सी एक्स स्क्वायर. थर्ड पे क्या है साई इक्वल टू सी बाई एक्स, और डी पे क्या है साई इक्वल टू सी ई टू द पावर माइनस एम एक्स. तो अभी इस ऑपरेटर को ऑपरेट करना है चारों फंक्शन के ऊपर, और देख के देखना है आइगन वैल्यू इक्वेशन होता है कि नहीं होता. आइगन वैल्यू इक्वेशन होता है तो फंक्शन क्या होगा, जो भी फंक्शन है साई आइगन फंक्शन होगा, कोई भी एक यहां से आइगन फंक्शन होगा जिसके साथ आइगन वैल्यू इक्वेशन हो जाएगा, प्रूफ करेगा. तो ही ढूंढना है वो व्हाट इज द आइगन फंक्शन. चार ऑप्शन दिया गया है, चारों फंक्शन दिया गया है, बोला गया व्हाट इज द आइगन फंक्शन, माने दैट इज व्हिच इज द आइगन फंक्शन, ये बोला गया. ये कैलकुलेट करोगे तुम लोग. अच्छा बोलो, ये भी सेमेस्टर का क्वेश्चन है. द ग्राउंड एनर्जी ऑफ ए पार्टिकल, ठीक से सुनो, द ग्राउंड स्टेट एनर्जी ऑफ ए पार्टिकल मूविंग इन ए वन डायमेंशनल पोटेंशियल बॉक्स इज गिवन बाय, इन टर्म्स ऑफ एल एक्चुअली इज गिवन बाय व्हाट इज द वैल्यू, 2h² / 8 ml². ग्राउंड स्टेट एनर्जी बोला जा रहा है. ग्राउंड स्टेट एनर्जी ऑफ ए पार्टिकल मूविंग इन ए वन डायमेंशनल पोटेंशियल बॉक्स, ग्राउंड स्टेट एनर्जी का एक्सप्रेशन बताओ. मेरे पास चारों एक्सप्रेशन है. कैसा है ग्राउंड स्टेट एनर्जी का एक्सप्रेशन, द ग्राउंड स्टेट एनर्जी ऑफ ए पार्टिकल मूविंग इन ए वन डायमेंशनल पोटेंशियल बॉक्स. चारों ऑप्शन है. फर्स्ट ऑप्शन क्या है, 2h² / 8 ml². सेकेंड क्या है बी में, h² / 8 ml². सी में क्या है, h² / 8 ml². डी में क्या है, जीरो. बोलो, द ग्राउंड स्टेट एनर्जी ऑफ ए पार्टिकल मूविंग इन ए वन डायमेंशनल पोटेंशियल बॉक्स इज गिवन बाय, मैम ऑप्शन सी. हम बोले थे पढ़ाने का टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, देखते याद है कि नहीं, मैम ऑप्शन बोले थे. हाँ तो ये ठीक है. अच्छा बोलो, ये तो ग्राउंड स्टेट बोला गया, तो ये बोलो तो फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के लिए क्या होगा, 2h² / 8 ml². क्या 4h² फॉर्मूला क्या था, n² / 8 ml² जाओ. और ये तो था, तो इसका तो स्क्वायर था, तो फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में n का वैल्यू कितना है, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में n का वैल्यू कितना है, 2. कौन बोल रहा है 1, मतलब जो 1 बोल रहा है उसका दिमाग पे भी कुछ नहीं है, उसका जो मेमोरी है पूरा जीरो है. n का वैल्यू 1 है ग्राउंड स्टेट पे, क्योंकि n जीरो नहीं होगा तो कैसे तो एनर्जी जीरो हो सकता है क्या, इसलिए n का वैल्यू जीरो नहीं है. तो ये फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट दिया गया, ये तो हुआ ग्राउंड, ये n इक्वल टू 1, ये है ग्राउंड स्टेट. और फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के लिए कितना, n इक्वल टू 2, सो व्हाट इज e, 4h² / 8 ml². क्या करते हो तुम लोग पता नहीं. अच्छा बोलो, श्रोडिंगर टाइम इंडिपेंडेंट वेव इक्वेशन इज, ये याद रखना, एच साई इक्वल टू ई साई, ऐसे हम लिख सकते हैं एच साई इक्वल टू ई साई. और एक ये भी बहुत बार आया है, फंक्शन है ई टू द पावर बीटा एक्स, ये है फंक्शन, मतलब एफ एक्स का वैल्यू दिया गया है, और इसको साई भी बोल सकते हो, कोई भी है फंक्शन. The value of the operator DDX is given by the eigen value of the operator DDX. DDX is the operator. Eigen value कितना है? ये भी बहुत बार आया है. DDX is the operator, fx और psi is the function. इसका eigen value कितना है? बोलो, जल्दी बोलो.
आइगन वैल्यू कितना है? बीटा ई टू द पावर बीटा एक्स, तो ये है आइगन वैल्यू. क्या है बीटा? बहुत बड़ा आया है. बोलो, इफ साई एक्स इज द नॉर्मलाइज्ड वेव फंक्शन देन द कंडीशन इज व्हाट? व्हिच कंडीशन इट विल फॉलो? ये भी बहुत बार दिया गया है, चारों ऑप्शन है तो हमें लिखना नहीं है बहुत, चारों इतना बड़ा बड़ा एक्सप्रेशन हमें क्यों लिखना है? बोलो, साई एक्स इज अ नॉर्मलाइज्ड वेव फंक्शन देन इट विल सेटिस्फाई व्हिच कंडीशन? साई एक्स इज नॉर्मलाइज्ड वेव फंक्शन देन इट विल सेटिस्फाई व्हिच कंडीशन? इंटीग्रेशन ऑफ माइनस इनफिनिटी टू इनफिनिटी मॉड ऑफ साई एक्स टी स्क्वायर डी एक्स इक्वल टू वन. ना नहीं रहा है मेरा, माइनस इनफिनिटी टू प्लस इनफिनिटी देन साई स्टार, बोलो साई डी एक्स इक्वल टू व्हाट? वन. ठीक है, अच्छा बोलो, कैलकुलेट द लोएस्ट एनर्जी ऑफ ए न्यूट्रॉन. कैलकुलेट द लोएस्ट एनर्जी ऑफ ए न्यूट्रॉन कन्फाइंड टू द न्यूक्लियस ऑफ एन एटम वेयर द न्यूक्लियस इज कंसिडर्ड एज ए बॉक्स ऑफ साइज 10^-14 meters. 10^-14 meters. कंसिडर द न्यू बोला जा रहा है, कंपेयर द लोएस्ट एनर्जी ऑफ न्यूट्रॉन confined to the nucleus of an atom where the nucleus is considered as a box of size 10^-14 meter. to nucleus ko 3 dimensional box kar lo, cubical box, nuclei udhar 3 dimensional cubical box, to jiska size hai 10^-14 kitna? -14 meter. to lowest energy state kya hoga bolo? tum log jante ho formula E equal to what? बोलो, ई क्या जानते हो? झट से बोलो, फॉर्मूला बोलो, भूल भी जाओ तो. इक्वल टू पी स्क्वायर बाय 2m, दैट मीन्स एच क्रॉस स्क्वायर के स्क्वायर बाय 2m. ठीक है, तो एच मीन्स एच क्रॉस मीन्स ए स्क्वायर डिवाइडेड बाय 4π², साथ में 2m है, उसके साथ के स्क्वायर मतलब क्या? एन पाई बाई एल, एन एक्स स्क्वायर पाई एक्स स्क्वायर बाय एल एक्स एल स्क्वायर, तो एल सभी सेम है ना क्योंकि क्यूबिकल बॉक्स, प्लस क्या होगा? एन वाई स्क्वायर पाई वाई स्क्वायर, सॉरी पाई, तो पाई एक्स वाई, इट इज पाई एक्स, इट इज पाई, एन एन वाई स्क्वायर बाय क्या बोलो? एल स्क्वायर प्लस एन जेड स्क्वायर पाई स्क्वायर बाय, सभी एल है, एल जेड नहीं होगा, सभी एल है ना, सभी मतलब डायमेंशन सेम है, ये एल स्क्वायर है, एल स्क्वायर है, एल स्क्वायर है. निकला बोलो इधर से फॉर्मूला क्या निकला? एच स्क्वायर बाय क्या निकला? 8m एल स्क्वायर, ए स्क्वायर डिवाइडेड बाय 8m एल स्क्वायर, ब्रैकेट में क्या होगा? एन एक्स स्क्वायर प्लस एन वाई स्क्वायर प्लस एन जेड स्क्वायर. ठीक है, तो बोलो लो, ग्राउंड स्टेट एनर्जी मतलब बोला गया है कंप्यूट द लोएस्ट एनर्जी ऑफ ए न्यूट्रॉन कन्फाइंड टू द न्यूक्लियस. लोएस्ट एनर्जी मतलब ग्राउंड स्टेट एनर्जी, 1 + 1 + 1, 1² + 1² + 1² कितना होगा? 3a² डिवाइडेड बाई 8ml², रिमेम्बर दिस वन, सो 3a² डिवाइडेड बाई 8ml², सो होगा 3a² डिवाइडेड बाय ए भी बहुत बार आया है एमसीक्यू में. एच का वैल्यू कितना? 6.62 × 10^-34. एल का वैल्यू कितना दिया गया है? 10^-14 meter. बोलो कितना? 10^-14. हाँ, तो उसका उसका स्क्वायर जाएगा. ठीक है, न्यूट्रॉन का मास
न्यूट्रॉन का मास दिया, न्यूट्रॉन का मास दिया हुआ है 1.6 into 10 to the power minus 24 ग्राम. एम कितना दिया हुआ है? एम दिया हुआ है 1.6 into 10 to the power minus 24, 10 to the power minus 24 ग्राम. इसको केजी में कन्वर्ट करोगे, किसमें कन्वर्ट करोगे, किसमें करोगे? केजी, केजी में. तो 10 टू द पावर माइनस 24 क्या होगा? 10 टू द पावर माइनस 20 क्या होगा? 27. 1.6 इनटू 10 टू द पावर माइनस 27 ग्राम, दैट इज द न्यूट्रॉन मास. मास पुट करोगे, प्लस कांस्टेंट का वैल्यू पुट करोगे, एल का वैल्यू दिया हुआ है 10 टू द पावर माइनस 14 मीटर, इसका स्क्वायर करोगे मतलब 10 टू द पावर माइनस 28. समझ में आया? समझ में? तो इधर से कैलकुलेट करोगे तो आंसर देख लेना 6.43 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट आएगा. आंसर होगा 6.43 MeV. MeV का मतलब जानते हो? EV के साथ 10 टू द पावर 6 है तब MeV में आता है. ठीक है? यस सर. और एक हम या हम एक फॉर्मूला हम बता दे रहे हैं तुम लोगों को, एक कल ही बताएंगे, आज ज्यादा भी देर भी हो गया है, छोड़ दो आज, कल भी रिवीजन थोड़ा करना है. ऐसा सुनो ना, क्वेश्चन आंसर करोगे डिस्कस या पढ़ोगे बोलो? क्या करोगे? हाँ हेलो, मेरा सिलेबस खत्म हो गया, तुम लोग चाहो तो मैं? तो हम क्लास ले सकते हैं. मैम क्वेश्चन डिस्कस मतलब ऐसा क्वेश्चन. हाँ मैम, बोल रहे कि अगर सिलेबस खत्म हो जाता है तो क्या रिवीजन चलेगा कि स्टडी के लिए लीव रहेगा? रिवीजन स्टडी के लिए लीव कोई बात नहीं है. जिन लोगों का टीचर का खत्म हो गया है वो छोड़ दे रहे हैं, तुम लोगों का ऊपर मेरा कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है. कल से मेरा कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, तुम लोग चाहते हो तो हम क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे, और क्यों नहीं हो क्या हो ये भी नहीं पूछेंगे. यस मैम डिस्कस करिए. रोल कॉल भी नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है, मतलब मेरा सिलेबस खत्म हो गया, हम क्लास लिए हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है. अटेंडेंस भी नहीं देना मैम. तुम लोग बोलो, तुम लोग का क्वेश्चन आंसर चाहिए या नहीं चाहिए, नहीं तो छोड़ देंगे. यस मैम. यस मैम क्या छोड़ दे? क्वेश्चन आंसर चाहिए मैम. क्वेश्चन आंसर चाहिए मतलब देखो ऐसे तो न्यूमेरिकल आएगा ना, न्यूमेरिकल आएगा, छोटा क्वेश्चन आएगा ऐसा, नहीं तो आज तुम लोग तो देखे आज हम क्या किए, सिलेबस थोड़ा सा खत्म करने के लिए बाकी था, वो हम बोले उसके बाद क्या किए तुम लोग तो जानते हो. इस सेमिस्टर का क्वेश्चन आंसर है, मतलब जो लास्ट 15 इयर्स में जैसा क्वेश्चन आया है वैसे एमसीक्यू में, वो सब हम उठा के बोल रहे तुम लोगों. बोलो बोलो क्या करना है. यस मैम डिस्कस करिए क्वेश्चन. ठीक है सुनो, जो लोग चाहते हो रहना, जो लोग नहीं चाहते हो नहीं रहना. ठीक है तो कल कितने बजे? हाँ अभी तो छुट्टी दे देंगे, तो कल का क्लास तो अरेंज करने ना, जिन लोगों को करना है कल तो टाइमिंग पे होगा, तब जितना टाइम पे है. ठीक है? ग्यारह बजे से क्लास था ना ट्यूसडे, तो ग्यारह बजे, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं रहा. ठीक है? हाँ कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है कल से, जो लोग रहना चाहते हो रहो, जो लोग नहीं रहना चाहते हो नहीं रहो, अब तुम लोग अपना मर्जी का मालिक. पर अच्छा एग्जाम होना चाहिए, क्योंकि सोचोगे कि हम तो हम टुकली करेंगे, पूरा कॉपी करेंगे एग्जाम में, ऐसा नहीं भी हो सकता है. तो आपने दम पे एग्जाम देना है तो ऐसा है तो बहुत अच्छा, कोई प्रॉब्लम नहीं है. ठीक है? तो कल 11 बजे जो लोग रहना चाहते हो तो रह जाना. हम क्वेश्चन आंसर मतलब कल जो है क्वांटम मैकेनिक्स करेंगे, और उसके बाद प्रीवियस में जाएंगे, प्रीवियस जो चैप्टर है जहां से आता है क्वेश्चन आंसर पूरा टोटल. तो मेरा तो सिलेबस खत्म हो गया, तो टोटल क्वेश्चन आंसर. और सुनो और एक बात, हम थोड़ा कुछ पीपीटी मेरे पास है पहले, ठीक है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया ये सब के ऊपर, मतलब एकदम फर्स्ट में है,
वो टॉपिक में, उसमें से ज्यादा क्वेश्चन नहीं आता है, पर हम पीपीटी शेयर कर देंगे, ठीक है? तो तुम लोग एक बार कोई भी डेरिवेशन कुछ भी नहीं करना है, जस्ट गो थ्रू दैट पीपीटी, एक बार रीडिंग पढ़ लेना उसमें क्या है, वो थोड़ा चैप्टर्स जो है फर्स्ट में है, फर्स्ट एकदम मॉड्यूल पे वो हम शेयर कर देंगे जो पीपीटीज, ठीक है? उसमें क्वेश्चन नहीं आता है ज्यादा, और आता ही नहीं क्वेश्चन, उसके बाद भी थोड़ा सा कर लेना वो पीपीटी, एक बार पढ़ लेना एक बार सिर्फ, ठीक है? ओके मैम, ओके मैम, ठीक है, चलो तो बेस्ट ऑफ लक फॉर योर सेमेस्टर एग्जाम। थैंक यू मैम। आज का अटेंडेंस, हाँ बोलो, हम तो हमारा कृपा बना दिए हैं, मतलब तुम लोगों का सीए फोर मार्क्स हम बहुत अच्छा दे दिए, ठीक है? एग्जाम है मेरा, तुम लोगों का सीए फोर पता चला है? यस मैम। सीए फोर देखे हो ना तुम लोग? यस मैम, यस मैम देखा। 25 आया, और जो जिन लोगों को हम बहुत खराब किए थे उसको भी हम खराब नहीं दे पाए हैं, ठीक है? जो लोगों को बहुत खराब होना था उसको भी हम इतना खराब नहीं दिए हैं, क्योंकि इस बार ऑनलाइन है और पैंडेमिक सिचुएशन है, तो हम सुनो हम मेरे तरफ से दे दिए हैं, तो उसके बाद अभी तुम लोगों का ऊपर मेरा नाम रखोगे या नहीं रखोगे, और तुम लोग खराब करोगे तो आएगा कि मैम पढ़ाई नहीं है ठीक से, ठीक है? तो ये तुम लोगों के ऊपर है, मैम का जो है, मैम का प्रेस्टीज तुम लोगों के ऊपर है कि आईटी का बैच 1 खराब कर दिया पूरा का पूरा, ठीक है? तो पूरा बीटेक में तो मेरा तो प्रेस्टीज ही चला जाएगा कि आईटी खराब हो गया बैच 1 टोटली, तो तुम लोगों के ऊपर है। हाँ, तो अच्छे से पढ़ो, अपना भी नाम रोशन करो, मेरा भी नाम रोशन करो, ठीक है? मैम एग्जाम के टाइम गूगल मीट रखिएगा क्या? मीटिंग मीट क्यों रहेगा? हमें कुछ भी नहीं, तुम लोग ही तो जानते हो कैसे क्या होगा, हम लोग रह घुसेंगे कैसे उधर, हम लोग कुछ नहीं कर पाएंगे, तुम लोग जितना जानते हो उतना ही लिखना होगा। मेरा जितना थक था कंट्रीब्यूशन हम कर दिए, तुम लोगों का सीए फोर सीए थ्री में कंट्रीब्यूशन मेरा हम डाल दिए है, मेरा कुछ नहीं करना है। हाँ, मेरे पास मेरे हाथ में जो अभी है, हम क्वेश्चन आंसर डिस्कस कर सकते हैं, तुम लोगों को थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, पर लड़ना तो तुम लोगों को ही है, मेरा कोई भी हाथ नहीं है उसमें, ठीक है? हाँ मैम, बोल रहे थे कि एग्जाम के टाइम में, एग्जाम के टाइम में गूगल मीट रखिएगा, कहेंगे उधर तुम लोगों का एग्जाम कैंसिल हो जाएगा, तो किससे पूछेंगे मैम? डाउट होगा किससे एग्जाम में, ऑफलाइन जब डाउट होता है किससे पूछेगा तुम, तो स्टूडेंट किससे पूछता है डाउट होता है ऑफलाइन में? तो फर्स्ट टाइम आपने, सुनो ना, आपने आपसे ही पूछना डाउट होगा, तो डाउट होगा तो आपने आपसे पूछना, जो आंसर आए वो ही लिखना, तुम ही खुद के लिए खुद को सहारा बनना है, कोई नहीं होगा, ठीक है? तो ठीक से पढ़ाई करो, इसलिए बोल रहे ठीक से पढ़ाई करो, और कैमरा वैमरा ऑन रहेगा, कैमरा कैंसिल हो जाएगा तो प्रॉब्लम है, ठीक है? हाँ देख लेना, पर अच्छे से देखना, इधर उधर ना हो जाए, ठीक है? चलो रोल नंबर, रोल कॉल कर लेते हैं, तो लास्ट रोल कॉल फॉर दिस सेमिस्टर, अंडरस्टैंड? रुको दरो, ठहरो, रोल नंबर 1, हो कुणाल हो तुम, 2, प्रेजेंट मैम, 3, 1 है, नो मैम, तो 2, 1 नहीं है, ठीक है, 2 है, 3, प्रेजेंट मैम, 4, प्रेजेंट मैम, 5, 6, present ma'am, 7, present ma'am, 8, 9, 10, present ma'am, 11, present ma'am, 12, present ma'am, 13, present ma'am, 14,
14 नहीं है, 15 प्रेजेंट मैम, 16 प्रेजेंट मैम, 17 प्रेजेंट मैम, 18 रोल नंबर 18 है क्या? नहीं है, 19 प्रेजेंट मैम, 20 प्रेजेंट मैम, 21 प्रेजेंट मैम, 22 22 आया है ठीक है, 23 प्रेजेंट मैम, 24 प्रेजेंट मैम, 25 प्रेजेंट मैम, 26 27 प्रेजेंट मैम, 28 प्रेजेंट मैम, 29 प्रेजेंट मैम, 30 प्रेजेंट मैम, 31 प्रेजेंट मैम, 32 32 नहीं है, 33 प्रेजेंट मैम, 34 एब्सेंट, 36 35 प्रेजेंट मैम, 36 37 प्रेजेंट मैम, 38 प्रेजेंट मैम, 39 प्रेजेंट मैम, 40 प्रेजेंट मैम, 41 यस मैम, 42 यस मैम, 43 प्रेजेंट मैम, 44 44 45 ठीक है, जॉय चक्रवर्ती 22 हम प्रेजेंट दे दिए तुम्हारा, आई हैव गिवन योर प्रेजेंस अटेंडेंस, सो दिस इज योर लास्ट क्लास, सो बेस्ट ऑफ लक फॉर योर सेमिस्टर एग्जाम, एंड कल से हम क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे शेड्यूल टाइम पे, तो कल देख लेते हैं कितना तक होता है, उसके बाद तो तुम लोगों को भी पढ़ना चाहिए, तो पढ़ो उसके बाद कल, एटलीस्ट आई एम थिंकिंग दैट टुमारो आई विल डिस्कस, ओके, सो फ्रॉम 11 शेड्यूल क्लास टाइम, ओके, सो अटेंडेंस इज नॉट मैंडेटरी, प्लस आई थिंक इफ यू कल कौन सा चैप्टर पूरा का पूरा एकदम स्टार्टिंग से पकड़ेंगे, एकदम डिफ्रैक्शन वो एकदम स्टार्टिंग से, मतलब पुराना जो एकदम मॉड्यूल 1 से, मॉड्यूल 1 से पूरा का पूरा क्वांटम तक, इधर तो स्टैट में कभी अभी किए प्रॉब्लम नहीं है, पर क्वांटम का भी थोड़ा डिस्कस कर दिए, उधर का करेंगे ठीक है, मैक्सवेल इक्वेशन डायलेक्ट्रिक्स और उसमें उस पोर्शन में स्टार्टिंग से, तो मेरा जो सजेशन है तुम लोग रहोगे तो फायदा ही होगा कल के लिए, क्योंकि एक बार रिविजन हो जाएगा, एक 50 मिनट के लिए पूरा का पूरा रिविजन हो जाएगा, तो देखो क्या होता है, रेस्ट्रिक्शन कुछ नहीं है, कल से रोल कॉल बंद ठीक है, ओके मैम ठीक है, चलो ठीक है, ओके थैंक यू।